बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हनान इलियास। आज ये रमज़ान डेयरी एंड कैटल फार्म लोधरा से आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, रमज़ान डेयरी एंड कैटल फार्म। आज के व्लॉग में बात करेंगे गाय के नौज़ायदा बच्चों के सींग जलाने के हवाले से, क्योंकि डेयरी फार्मिंग के अंदर जानवर खुले होते हैं, तो खुले जानवरों के आपस में लड़ने के दौरान ज़ख्मी होने का ख़तरा होता है। इसलिए नौज़ायदा बच्चों के सींग जला दिए जाते हैं ताकि वो बड़े होकर मसला ना करें। तो ये प्रोसेस आपको मुकम्मल दिखाएंगे, वीडियो को एंड तक देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को दबा दें ताकि तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको सबसे पहले मिलती रहें, और वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। तो चलिए जी, शुरू करते हैं आज का व्लॉग और आपको गाय के बच्चों के सींग जलाने का मुकम्मल प्रोसेस दिखाते हैं। तो वीडियो को लाजमी एंड तक देखिएगा। तो व्यूअर्स, हमारे फार्म में डॉक्टर आए हुए हैं जो कि रूटीन चेकअप भी करेंगे, और साथ में जो अभी नई पैदा होने वाली बछड़ियां हैं उनके सींग जलाएंगे ताकि वो सींग पैदा होने से पहले ही ख़त्म हो जाएं, क्योंकि फार्म में जानवर खुले होते हैं तो खुले जानवरों के सींग नहीं होने चाहिए, क्योंकि वो फिर लड़ते हैं तो फिर एक दूसरे का नुकसान करते हैं जी। तो अभी पहले वाले जिनके सींग जलाए थे उनको पकड़ने की कोशिश की जा रही है ताकि उनके सींग चेक किए जाएं। उनके चेकअप के बाद फिर नौज़ायदा बच्चों के सींग जलाए जाएंगे। खुले फार्म में जानवरों को पकड़ना भी एक बहुत बड़ा टास्क होता है। ये जी चेक करें, ये बड़े भाई साहब और डॉक्टर साहब मिलके पहले वाली बछड़ियों के सींग चेक कर रहे हैं कि उनके जख्म ठीक हो गए या नहीं हुए। फार्म में प्रॉपर डॉक्टर होना भी ज़रूरी है, क्योंकि जानवरों के ट्रीटमेंट के लिए रोज़ाना नया डॉक्टर तो नहीं आ सकता। इनकी ड्यूटी होती है, वीक में एक मरतबा चक्कर लगाते हैं और रूटीन चेकअप भी करते हैं। उसके अलावा फिर कोई इमरजेंसी हो तो फिर भी इनको बुला लिया जाता है। ये देखें जी, ये बछड़ी को गिराया जा रहा है ताकि उसके सींग बनाए जाएं। ये हमने शॉपर इसलिए लगाया हुआ है साइडों से छोटे बच्चों की ज़रूरत, ताकि उन्हें सर्दी ना लगे। बड़े जानवर तो बर्दाश्त कर लेते हैं लेकिन छोटे जानवर बर्दाश्त नहीं कर सकते, बच्चे ख़ास तौर पे। ये इसकी टांगें इसलिए बांधी हैं ताकि ये सींग जलाते हुए तंग ना करे। ये डॉक्टर साहब बैठ रहे हैं जी, डॉक्टर साहब बैठ के अब इसके सींग जलाएंगे। जी तो व्यूअर्स, आज आपको गाय के बच्चों के सींग जलाने का मुकम्मल प्रोसेस दिखाया गया है। ये इब्तिदा में इसलिए जला दिए जाते हैं ताकि बाद में कोई इशू ना हो, क्योंकि जब जानवर बड़ा हो जाता है उसको अगर उसके सींग काटे जाएँ तो उसके ज़ख़म ख़राब होने, ज़ख़म में कीड़े पड़ने या जानवर के एक्सपायर होने का ख़तरा होता है। इसलिए इब्तदाई मराहिल में ही इसको ख़त्म कर दिया जाता है। तो इस तरह की मज़ीद वीडियोज़ भी आपको दिखाते रहेंगे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।